आरपी भारत, केवल खबरें और कुछ नहीं। 23 जनवरी से जिले में जंगली जानवर को मारने का चलेगा अभियान। मुजफ्फरपुर, आगामी 23 जनवरी से वन विभाग द्वारा जंगली जानवरों को मारने का अभियान शुरू किया जाएगा। इस आशय की जानकारी देते हुए बिहार सरकार के पूर्व मंत्री अजित कुमार ने बताया कि शनिवार को दूरभाष पर वन प्रमंडल पदाधिकारी सुधीर कुमार कर्ण ने बताया कि राज्य सरकार ने मुजफ्फरपुर में इस अभियान की चलाने की स्वीकृति दी है। वन प्रमंडल पदाधिकारी के अनुसार अभियान चलाने को लेकर 22 जनवरी को बैठक कर कार्य योजना तैयार की जाएगी। वहीं 23 जनवरी से यह अभियान जिले में किसी प्रखंड से प्रारंभ किया जाएगा। सरकार के इस निर्णय का बिहार सरकार के पूर्व मंत्री अजित कुमार, मुजफ्फरपुर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के उपाध्यक्ष वीरेंद्र राय, किसान नेता भोपालनाथ झा, रिटायर्ड डीआईजी नागेंद्र चौधरी सहित कई किसान नेताओं ने स्वागत किया। साथ ही इन नेताओं ने प्रभावित किसान मजदूरों से इस अभियान में राज्य सरकार, वन विभाग एवं शूटर को भी पूरा सहयोग देने की अपील की। मुजफ्फरपुर से रूपेश कुमार की रिपोर्ट। 2 माह से मुजफ्फरपुर में जंगली जानवर के आतंक के खिलाफ हम लोग आर पार का लड़ाई शुरू किया था। 20 दिसंबर को विशाल प्रदर्शन किया और बीच के दिनों में 3 बार जिलाधिकारी वन विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक हुई थी। अधिकारियों ने कहा था कि 20 जनवरी से पहले यह अभियान शुरू होगा। आज वन प्रमंडल पदाधिकारी सुधीर कुमार कर्ण के द्वारा बताया गया है कि राज्य सरकार ने मुजफ्फरपुर जिले के जंगली जानवर को मारने का अनुमति प्रदान कर दिया है और इसके लिए हैदराबाद के शूटर मोहम्मद असगर अली को ये परमिशन हुआ है कि वो हैदराबाद से मुजफ्फरपुर आए और जंगली जानवर के खात्मे के लिए अभियान चलाए। इस संदर्भ में बीएफओ ने बताया है कि 22 तारीख को हम कार्य योजना तैयारी करेंगे। इसके कबल 21 को शूटर यहां पहुंच जाएंगे और मुजफ्फरपुर जिले के किसी एक प्रखंड से 23 तारीख को ये अभियान चलेगा। सरकार के इस निर्णय का, वन विभाग के इस निर्णय का, जिला प्रशासन के इस प्रयास का हम स्वागत करते हैं और साथ ही हमने आश्वस्त किया है अधिकारियों को कि इस जानवर को मारने में जो भी पब्लिक साइड से सहयोग चाहिए हम पूरा सहयोग करेंगे। पंचायत स्तर पर किसानों का कमेटी बनाकर सहयोग करेंगे और जिस भी तरह का किसान का सहयोग चाहिए इस जंगली जानवर के आतंक को समाप्त करने के लिए पूरा सहयोग करेंगे। कहीं से कोई कमी नहीं होगी। लेकिन हम स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि जब तक जंगली जानवर के आतंक से किसान का खेत खलिहान मुक्त नहीं होगा तब तक जल जीवन हरियाली जैसे दूरगामी कार्यक्रम कभी सफल नहीं होगा। इसलिए सरकार ने जो ये निर्णय लिया है मुजफ्फरपुर के किसान मजदूरों के हित में, हम इसका स्वागत करते हैं और 23 तारीख से अभियान चलेगा। इसमें हम सबका पूरा सहयोग वन विभाग और सरकार को होगा।